नमस्कार। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि जब मल्टीपल चिलर्स पैरेलल कंडीशंस के अंदर कॉन्फ़िगरेशन में है एंड मल्टीपल लोड एयर हैंडलिंग यूनिट है, सो किसी प्राइमरी सेकेंडरी वेरिएबल सिस्टम के अंदर डीकपलर लाइन का साइज कैसे करते हैं। सो लेट्स अंडरस्टैंड। दिस इज अ प्राइमरी सेकेंडरी वेरिएबल सिस्टम। यहाँ पे लोड है, यहाँ पे मल्टीपल चिलर्स है। जब लोड एंड मल्टीपल चिलर्स प्राइमरी सेकेंडरी कॉन्फ़िगरेशन में हो, so this common line which is called a decoupler line or bypass line, how it need to be sized? ये it has to be sized for not more than 110 to 115% for one chiller conditions actually. So the maximum flow in the bypass line should not exceed 110 to 115% of the flow. ये लाइन से एक चिलर की कंडीशन से 115% फ्लो ज्यादा नहीं होना चाहिए। थैंक यू, होप ये आपको अच्छा लगा। इट्स गोइंग टू हेल्प यू आउट।